ब्रजबंधु प्रधान घर बुद्धिपड़ा प्रधान फार्म फिश सिटी हाचेरी जो आप जाल बिकुंट केबेठू बिकुंट आ कौन तार प्रोसीजर सब मु 2003 हाचेरी कर 2003 ठू आम बिक्री चली जाल बिक्री कर चलती को जान दिखती भाकुर रोही मिर्काली ग्रास कार्प सिल्वर कार्प ग्रास जो कमन कार्प जोटा चाइना तापर आपणकर रूपचांदी आपणकर जो ग्रास कार्प ये सब तो बिक्री चलती गोटे पुराना पोखरी अच्छी आज्ञा तादेरे आपठू जान नहीं कि पकेवा पूर्व आउे कौन सब करवा दरकार पुराना पोखरीटे आप प्रथम चून पकेबे प्रथम चून एकर प्रति 50 किलो तापरे आपणकर जाल नवा पूर्व मैनुअरिंग करेंगे गोबर सिंगल सुपर फॉस्फेट बादाम पिड़िया सब मैनुअरिंग कर प्लांटन करी स्पन जाल पकेबे तो नुआ जे कर नुआ पकेले पुणी से मैनुअरिंग करा पड़ो नुआ प्लांटन फांटन किसी ना प्लांटन करी पकेया पड़ो पोखरी जाल पकेया पड़ो तो पोखरी जाल सब आपण कहवा अनुसार कले केते दिन में माछ मारिबार आवश्यकता माछ गोटे वर्षक एकर प्रति 3000 जाल पड़े माछ गोटा जो आधा किलो है पर एकर आप 15 क्विंटाल माछ पाइबे 3000 फिंगरलिंग जाल पाइबे तेणु चाषी निश्चित उपकृत हो आप जो जान बिकुंट केमती आप जन को जन आसवा आप केमती कौन सब जोगाजोग कर कौटी आसवा प्रथम आप जोगाजोग करेंगे मोर फोन नंबर मुझे नेट रे मारे बाहर एवं आप आसिक कंटाक्ट करके मो हाथ में फोन नंबर मोर नंबर दे देती नंबर कंटाक्ट कले मुझे कही आम घर तो बुद्धिपड़ा को को साइज रो सब दौरान आप फिंगरलिंग जान दिखाई धानी जान दिखाई इंचिकिया 1.5 इंचिया फिंगरलिंग सब प्रकार जान दिखाई आज्ञा तो गोटे समय थाए वर्षर कौ समय जान छाड़बार आवश्यकता अच्छे आप जून जुलाई नहीं जान छाड़े जून जुलाई जान आम देले आप चाषी उपकृत हम आम जो एबे आपन जान नौचु एटा केते दूर फलप्रद निश्चित आज्ञा आप खाद्य देवे एवं मैनुअरिंग करेंगे प्लांटन करेंगे प्लांटन कर खाद्य देले निश्चित उपकृत है गोटे गाँव सर्वसाधारण रही पोखरी से लोक गाधुआ पाधुआ सर्फ ये सब व्यवहार करमती कौन किसी क्षति क्षति ना लोक यूज कले पोखरी आज्ञा भल जिते व्यवहार जिते करेंगे कौन अपना मजा लोक गाधेबे चलप्रचल करेंगे माछ भी किसी असुविधा ना nkmedia nkmedia like share and subscribe